हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल एकेएस क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यूपी ने एक्सरे टेक्नीशियन 2 परीक्षा 2023 के मुख्य परीक्षा के एडमिट कार्ड और जूनियर असिस्टेंट आर्च परीक्षा 2022 टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड के संबंध में सूचना जारी की है। तो इस वीडियो में आपको इससे संबंधित पूरी जानकारी मिलेगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे इस चैनल पर आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए। यदि आपको नोटिफिकेशन नहीं आता है तो वीडियो की लिंक आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम की लिंक और हमारे अन्य वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर विज्ञापन संख्या 2 परीक्षा 2023 एक्सरे टेक्नीशियन मुख्य परीक्षा के अंतर्गत महानिदेशक चिकित्सा स्वास्थ्य सेवा स्वास्थ्य भवन लखनऊ के नियंत्रणाधीन एक्सरे टेक्नीशियन के कुल 382 पदों पर चयन हेतु मुख्य परीक्षा 15/12/2024 को सुबह 10 से 12 बजे तक आयोजित किए जाना प्रस्तावित है। इसी क्रम में आवश्यक सूचना दिनांक 6/12/2024 द्वारा परीक्षा जनपद की जो सूचना है वो आयोग पर जारी की गई थी और इसी क्रम में आयोग द्वारा अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि मुख्य परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिए गए हैं। तो इसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां पे जाके आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि परीक्षा प्रवेश पत्र में अंकित दिशा निर्देशों का अच्छे से अध्ययन कर लें और निर्धारित परीक्षा केंद्र पर नियत तिथि और समय पर वैध प्रवेश पत्र के साथ उपस्थित होना सुनिश्चित करें। बिना आपके प्रवेश पत्र के आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा, इसलिए आपको प्रवेश पत्र ले जाना बहुत ही आवश्यक है। और प्रवेश पत्र के लिए आपको मुख्य परीक्षा की जो शुल्क है वो जमा करना होगा, तभी आप अपने प्रवेश पत्र यानी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक बार आपको फिर बता दें कि एडमिट कार्ड की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहाँ पे जाके आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। दोस्तों, यहाँ पे 8 परीक्षा 2022 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा के अंतर्गत लिखित परीक्षा के स्कोर के आधार पर जो टाइपिंग टेस्ट होना है वो 19/12/2024 से आयोजित किया जाना, इसकी सूचना आयोग द्वारा दी गई थी 12/11/2024 को। और ये जो टाइपिंग टेस्ट है 19/12/2024 से 29/12/2024 तक होगा। 2 पालियों में लखनऊ में इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस, रजत वुमेंस कॉलेज एंड ऑफ एजुकेशन एंड मैनेजमेंट लखनऊ कैंपस, इन फ्रंट ऑफ रजत पीजी कॉलेज, न्यू पंचवली, कामता, अयोध्या रोड, लखनऊ पर आयोजित किया जाएगा। तो जो टाइपिंग टेस्ट है इसमें जो प्रथम पाली के अभ्यर्थी हैं उनके जो रिपोर्टिंग टाइम है वो आज सुबह 8 बजे है और आपके गेट 10 बजे बंद हो जाएगा। साथ ही यहाँ पे द्वितीय पाली में जो अभ्यर्थी हैं उनका रिपोर्टिंग टाइम दोपहर 12 बजे है और आपका 2 बजे गेट बंद हो जाएगा। तो इस समय का विशेष ध्यान रखें। साथ ही यहाँ पे जो टाइपिंग टेस्ट में जो अभ्यर्थियों को बुलाया गया है उनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। तो एडमिट कार्ड की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहाँ पे जाके आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि अंकित परीक्षा तिथि और पाली के अतिरिक्त यदि कोई तिथि और समय पर टंकण परीक्षा में किसी को भाग नहीं लेने दिया जाएगा। यह लेकिन अपरिहार्य कारणवश यदि अभ्यर्थी टाइपिंग टेस्ट में अन्य तिथि प्रदान किए जाने के संबंध में अपना प्रत्यावेदन साक्ष्य सहित यानी मेडिकल रिपोर्ट इत्यादि के साथ वो अपना साक्ष्य देता है, तो दिनांक 29/12/2024 शाम 5 बजे तक आयोग में उसको उपलब्ध कराता है। तो उसके प्रत्यावेदन पर विचार करने के बाद अभ्यर्थी को 30/12/2024 में टाइपिंग टेस्ट का मौका दिया जाएगा, लेकिन इस संबंध में आयोग का निर्णय ही अंतिम माना जाएगा। और आयोग द्वारा टाइपिंग टेस्ट 30/12/2024 को परीक्षा केंद्र पर प्रवेश जो है वो 12 बजे तक ही दिया जाएगा और इसके बाद कोई आरक्षित तिथि और समय पर विचार नहीं किया जाएगा। तो यदि आप अपने टाइपिंग टेस्ट वाले दिन नहीं पहुंच पाते हैं तो आपको लिखित में मेडिकल रिपोर्ट इत्यादि के साथ साक्ष्य अपना प्रस्तुत करना होगा। ये 29/12/2024 तक शाम 5 बजे तक अगर आप आयोग में देते हैं तो आयोग द्वारा विचार करने के बाद आपको 30/12/2024 दोपहर 12 बजे तक आपको एंट्री करनी होगी और इसमें आयोग का निर्णय जो है अंतिम होगा। तो आपको मौका दिया जाएगा आपको 30 तारीख को।
तो दोस्तों एक बार आपको फिर बता दें कि एडमिट कार्ड की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहाँ पे जाके आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी तक ये जानकारी पहुँच सके। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे इस चैनल पर आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब अगले वीडियो में मुलाकात होगी। धन्यवाद।